हाय दोस्तों, आज हम बात करेंगे खर्राटे के बारे में। खर्राटा आने के दोस्तों कई कारण हो सकते हैं। खर्राटा सांस लेने की स्थिति में रुकावट डालते हैं, जो अक्सर नाक और गले में देखने को मिलते हैं। मोटापा, ज़्यादा सिगरेट और शराब का सेवन, कम नींद आना, नाक में एलर्जी, कुछ आनुवांशिक कारण भी होते हैं, जैसे दादा बाबा या नाना नानी को अगर खर्राटे की समस्या है तो ये आने वाली पीढ़ी में भी दिखाई देने लगते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए आप होम्योपैथी दवा वीजल की WL-45 20-20 बूंद सुबह शाम आधे कप पानी में सेवन कीजिए। ये दवा 1 से 2 माह चलेगी। आपका खर्राटा आने की समस्या बिल्कुल जड़ के साथ ठीक हो जाएगी। धन्यवाद।